नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में कीबोर्ड का रिव्यू देखेंगे। लिनोवो कीबोर्ड जो कि बहुत अच्छा कीबोर्ड है, मार्केट में बहुत चलता है। लिनोवो कंपनी का कीबोर्ड है। ये अमेजोन से मैंने परचेज़ किया है। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। ये यूएसबी कीबोर्ड है, लिनोवो यूएसबी कीबोर्ड K4802 यूएसबी कीबोर्ड है। अमेजोन से मंगवाया है। इसे कैरी बैग में वो कवर पैक आता है। एक बजट में कीबोर्ड लेना चाहते हैं 500-600 के अंदर में, तो ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है। ये फुल साइज़ कीबोर्ड है, मतलब टाइपिंग करने के लिए बहुत इजी है। इसका लुक भी अच्छा है, बहुत अच्छा लुक है। सॉफ्ट कीज़ है। ये मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है बल्कि मेम्ब्रेन की है, बट की के सॉफ्ट की है। न्यूमेरिक की पैड भी प्रोवाइड किया है और फुल साइज़ का कीबोर्ड है। ये देखो, बहुत ही अच्छा दिख रहा है कीबोर्ड। अब इसके की बहुत सॉफ्ट है। यूएसबी है, डायरेक्टली प्लग एंड प्ले कर सकते हैं। कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। फ्लिपकार्ट अमेजोन से कहीं से भी आप उसको ख़रीद सकते हैं। मल्टीमीडिया कीज़ है, जैसे कि वॉल्यूम की है और एक स्लीप की भी है। स्लीप मोड, जब आप उसको प्रेस करेंगे इस स्लीप की को, तो अब कंप्यूटर स्लीप मोड पे जाएगा। एरो कीज़ भी बहुत अच्छा है। मतलब ओवरऑल इसका लुक बहुत अच्छा है। की भी बहुत सॉफ्ट है और बजट में है, ज़्यादा महंगा नहीं है। ऑनलाइन 500-600 के अंदर आएगा। देखो लिनोवो, उसको दो स्टैंड भी है बैक साइड को, वो एडजस्ट करके अपन हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। दोनों तरफ ऐसे हाइट अपन एडजस्ट कर सकते हैं। लिनोवो कंपनी का बहुत अच्छा कीबोर्ड है और बजट में है, ज़्यादा महंगा नहीं है। अब मैकेनिकल कीबोर्ड लेंगे तो बहुत महंगा जाएगा। ये लिनोवो कीबोर्ड, लिनोवो का मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। अच्छा कीबोर्ड।